सो हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल ऋतिक टेक्निकल सपोर्ट। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे Realme डिवाइस में कीबोर्ड का जो साउंड होता है उसे कैसे आप ऑन या फिर ऑफ करेंगे। ओके, सो वीडियो स्टार्ट करते उससे पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल का आइकन को प्रेस कर लेना है। सो कीबोर्ड का साउंड ऑन या फिर ऑफ करने के लिए आपको आपके Realme डिवाइस की सेटिंग्स में जाना होगा। उसके बाद हम क्लिक करेंगे साउंड एंड वाइब्रेशन पे। ठीक है, थोड़ा स्क्रॉल करें। देन आपको हैप्टिक्स एंड टोन्स पे क्लिक करना होगा और आपको पहला ऑप्शन मिलेगा सिस्टम हैप्टिक्स का, गेट हैप्टिक्स फीडबैक फॉर टचेस स्वाइप्स एंड मोर। तो जब अगर आप लोग इसे ऑन कर देंगे तो आपका कीबोर्ड में साउंड होना स्टार्ट हो जाएगा। आप इसे बंद करेंगे तो आपका कीबोर्ड में साउंड बंद हो जाएगा। ठीक है, तो सिंपल आप इस तरीके से यह सेटअप कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय माता दी।